रेलवे लाया है आप सभी लोगों के लिए 6,557 पोस्ट आरआरबी टेक्नीशियन, जो कि 30 जून 2026 से अप्लाई होने शुरू हो गए हैं, जिसकी लास्ट डेट 29 जुलाई 2026 है। फुल डिटेल के लिए नीचे क्लिक करें और फुल वीडियो पर जाएं, जिसमें आपको पूर्ण जानकारी दी गई है आईटीआई की कौन कौन सी ट्रेड वाले अभ्यर्थी फॉर्म को भर सकते हैं और बीटेक, बीएससी, डिप्लोमा किस स्ट्रीम के स्टूडेंट्स उसको फिल कर सकते हैं। फुल डिटेल के लिए वीडियो पर जाएं, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें।